बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपने प्यारे कलमकार साथियों और बुज़ुर्ग पेंशनर्स की खिदमत में नवाज मोल का सलाम पहुँचे। नाज़रीन ग्रामी, पेंशन बहाली के बारे में कन्फ्यूजन आमतौर पर पाई जा रही है। वक्तन फ़वक्तन दोस्त मुझे कमेंट्स करते रहते हैं कि वो जो पेंशन इस वक्त ले रहे हैं, क्या पेंशन बहाली के बाद, यानी वो कहते हैं उर्फ़ आम में उसको कहते हैं डबल होना, हालांकि डबल नहीं होती। आजकल पेंशन 35% जो है वो कम्यूट होती है और 65% आप पेंशन ले रहे होते हैं। जो अनकम्यूटेड पोर्शन होता है पेंशन का वो बहाल होता है। तो 65% और 35% का जो है वो आजकल रेशो चल रहा है। तो वो कहते हैं वो जी जो पेंशन ले रहे हैं, फ़र्ज़ किया इस वक्त वो पेंशन बहाल होगी, कौन सी अमाउंट जो है ना वो बहाल होगी, या दूसरे उनके अपने अल्फाज में कि कौन सी अमाउंट डबल होगी। दो तीन कमेंट्स जो है ना वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। आपको इससे अंदाज़ा हो जाएगा कि आज की इस वीडियो में हम क्या चीज़ डिस्कस करने वाले हैं। बेसिकली हम पेंशन बहाली मालूम करेंगे कि पेंशन बहाल होने के बाद कितनी रकम जो है ना वो पेंशन बहाल होने के बाद बनती है, आया उसमें कितना फ़र्क और डिफरेंस होता है। जो बंदा अमाउंट पेंशन की ले रहा होता है इस वक्त एग्जिस्टिंग करंट पेंशन, और जब बहाल होगी उसके बाद पेंशन कितनी बनेगी, ये बेसिकली चीज़ हम जानेंगे। और किस अमाउंट पर होगी ये भी देखेंगे अब। तो कमेंट्स जो पहला किया है वो है मोहम्मद नज़र साहब हैं। उन्होंने कहा है जी कि सर वेरी नाइस इंफॉर्मेशन वीडियो, प्लीज़ मेड अ वीडियो रिगार्डिंग डबल पेंशन। ये वही जो मैं डबल पेंशन की बात कर रहा हूँ कि वो डबल पेंशन कहते हैं इसको। डबल पेंशन अमाउंट एट द टाइम ऑफ रिटायरमेंट ₹10,000, यानी जो रिटायरमेंट के वक्त जो नेट पेंशन थी, आया वो डबल होगी, और पेंशन ड्राइंग एट प्रेजेंट ₹40,000, या जो इस वक्त वो पेंशन ले रहे हैं 40,000, ये डबल होगी। ये कंफ्यूजन कहते हैं, ये दूर करें। व्हाट अमाउंट विल बी डबल, क्लैरिफाई द मैटर, थैंक्स अ लॉट। एक दूसरे साहब हैं, उन्होंने लिखा है कि अस्सलाम वालेकुम नवाज भाई, मैं 2 मार्च 2011 को BS14 में 60 साल की उम्र में रिटायर हुआ था। रिटायरमेंट के वक्त मेरी बेसिक पे तकरीबन 15,500 रुपए थी। मैं इस वक्त 41,590 रुपए महाना पेंशन ले रहा हूँ। अब मुझे किसी ने बताया कि मेरी पेंशन मार्च 2023 में बहाल हो चुकी है। क्योंकि मेरी उम्र अब 72 साल हो गई है, तो क्या जो पेंशन मैं इस वक्त ले रहा हूं, यानी 41,590 रुपए, तो क्या अब ये रकम डबल हो जाएगी, यानी 82,000 रुपए के करीब माहाना पेंशन हो जाएगी? अगर ऐसा है तो फिर क्या ही बात है, यानी ये खुशी से फूले नहीं समा रहे कि अगर उनकी पेंशन जो इस वक्त 41-42 हज़ार रुपए ले रहे हैं तो ये डबल हो जाए, तो फिर ये कहते हैं कि फिर तो क्या ही कहने हैं, फिर क्या ही बात है। तो प्लीज़ मेरी इस बारे में रहनुमाई फरमाएं। तो आज की इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि किस अमाउंट पर जो है ना ये पेंशन बहाल होती है। ये मैं आज की वीडियो में एक मैंने शीट बनाई है एक्सेल में। ये चूँकि ये दूसरे साहब जो हैं जिन्होंने उर्दू में कमेंट लिखे हैं, इनकी चीज़ें कुछ पूरी हैं, तो यही चीज़ें हम इनकी मिसाल के तौर पर उस फार्मूले में फिट करेंगे और देखेंगे कि ये जो दूसरे साहब हैं जिन्होंने बताया कि मेरी 41,590 रुपए पेंशन है, तो ये बहाल होने के बाद कितनी बनती है, आया 82,000 रुपए बनती है या इससे कम बनती है। तो चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन की तरफ। वहाँ पर एक्सेल में मैंने ये वर्क आउट किया है सारी चीज़ें फार्मूले लगाकर। तो 2-3 चीज़ें मैं उसमें पुट करूँगा तो फ़ौरन जो है ना वो जवाब आ जाएगा। तो आइए चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर। जी नाज़रीन ग्राम, ये रेस्टोरेशन ऑफ कम्यूटेड पोर्शन ऑफ पेंशन ये हेडिंग है। इसमें हम देखेंगे ये BPS यानी ग्रेड क्या है, उस मुलाजिम का क्वालिफाइंग सर्विस कितनी है, बेसिक पे कितनी है, डेट ऑफ बर्थ, डेट ऑफ रिटायरमेंट और डेट ऑफ रेस्टोरेशन, कम्यूटेशन, एज रेट क्या है, ग्रास पेंशन कितनी बनती है, 65% नेट पेंशन कितनी है, 35% कम्यूट कितनी है। तो इसके बाद जो जो इजाफे लगे हैं पेंशन में, पेंशन इंक्रीजेस वो लगते जाएंगे। इसके बाद मेडिकल अलाउंस आ जाएगा, ये 2010 में 25% था, उसके बाद उस पर मजीद 2015 में 25% दिया गया। तो आखिर में है ये रेस्टोरेशन का फार्मूला। इसमें होगा कि एग्जिस्टिंग पेंशन विदाउट मेडिकल अलाउंस, यानी मेडिकल अलाउंस के बगैर जो पेंशन ले रहे हैं, यानी नेट पेंशन, और जो
जुलाई 2022 तक इंक्रीजेज हुई हैं, वो उनको जमा करके वो जो पेंशन आएगी एग्जिस्टिंग पेंशन, इसमें किसी किस्म का अलाउंस जो है ना वो शामिल नहीं करना हमने, तो वो ले लेंगे। और अनकम्यूटेड पोर्शन पेंशन जो होगा अनकम्यूटेड, उससे इसको मल्टीप्लाई करेंगे। 35% कम्यूट जो हुई थी पेंशन हमारी, तो अनकम्यूटेड जो है ना वो है 65%। तो यानी जितनी अमाउंट होगी पेंशन ले रहे होंगे उसको डिवाइडेड बाई करेंगे 65 से और मल्टीप्लाइड कर देंगे इसको 100 से, तो ये रेस्टोर्ड पेंशन आ जाएगी। और फिर इसमें हम जो मेडिकल अलाउंस हमने माइनस किया था वो इसमें जमा कर देंगे। तो ये जो दूसरे साहब थे जिन्होंने कहा था कि उनकी 41,590 के करीब पेंशन है, तो आइए देखते हैं कि उनकी एक्चुअल कितनी पेंशन बनती है रिस्टोर होने के बाद। ये जो मैंने इनकी जो इन्होंने बेसिक बताई थी, ये गालिबन ग्रेड 14 के, इन्होंने खुद भी बताया कि वो ग्रेड 14 में रिटायर हुए थे 60 साल की उम्र पर। तो ये जो जो चीज़ें उन्होंने बताई है वो लिख देते हैं, ग्रेड 14, और एज इन्होंने बताई है जी 60 साल। तो 60 साल पर जो एज रेट लगता है वो है 12.3719 एज फैक्टर। ये अब आप जानते होंगे क्या होता है, ये कम्यूट करने के लिए ये लगाया जाता है। तो ये 2-3 चीजें उन्होंने बताई हैं। तीसरी उन्होंने बताई है बेसिक पे भाई 15,500 रुपए के करीब थी 2011 में। तो हम ये चेक कर लेते हैं कि 2011 में इनकी बेसिक पे कितनी थी। तो इसके लिए मेरे पास एक चार्ट है, फिक्सेशन चार्ट ऑफ डिफरेंट स्टेजेस इन वेरियस रिवाइज्ड पे स्केल्स फ्रॉम 1972 टू 2022, यानी 1972 से लेकर 2022 तक, तकरीबन ये अरसा बन जाएगा 28 और 22, तकरीबन जो है ना 50 साल का ये सारे जो है ना मेरे पास स्केल्स हैं। तो ये इन्होंने कहा जी ये ग्रेड 14 में मुलाजिम थे रिटायरमेंट के वक्त, तो ग्रेड 14 हम देख लेते हैं। और इनकी बेसिक पे थी 2011, जुलाई 2011 में स्केल रिवाइज हुए थे, तो ये रिटायर हुए हैं मार्च 2011 में, तो इससे पहले वाले स्केल इन पे अप्लाई होंगे 2008 के। तो 2008 के पे स्केल के मुताबिक ग्रेड 14 में इन्होंने कहा था जी इनकी बेसिक पे थी 15,500 के करीब। तो देख लेते हैं हम 15,500 कौन सी स्टेज है, ये 15,180 और 15,500 इन्होंने कहा है, तो ये है 15,560 रुपए। इनकी बेसिक पे थी 15,560 रुपए एट द टाइम ऑफ रिटायरमेंट। ठीक हो गया। तो इस 15,560 को हम ले लेते हैं पेंशन रेस्टोरेशन के लिए। तो जी नाज़रीन ग्रामी, इनकी बेसिक पे जो आ गई, ये आ गई 15,560 रुपए। ठीक हो गया। और क्वालिफाइंग सर्विस है इनकी 30 साल इन्होंने की है। और डेट ऑफ बर्थ जो इन्होंने डेट ऑफ रिटायरमेंट बताई है 2 मार्च 2011, तो डेट ऑफ बर्थ इनकी निकलेगी 3 मार्च 1951। ठीक हो गया। और डेट ऑफ रिटायरमेंट इनकी निकलेगी, इन्होंने खुद भी बताया 2 मार्च 2011 को ये रिटायर हुए हैं। तो ये सारी चीज़ें तकरीबन हमारे पास पूरी हो चुकी हैं। डेट ऑफ रेस्टोरेशन जो है ना ये लिखनी है हमने। तो डेट ऑफ रेस्टोरेशन जो है ना, ये डेट ऑफ रिटायरमेंट में ये जो एज रेट होगा ये जमा कर देंगे, तो डेट निकल आएगी। और एज में अगर जमा करेंगे तो उम्र निकल आएगी, यानी एज इनकी थी उस वक्त 60 ईयर्स, तो अब इसमें अगर 12 जमा करें तो इस वक्त इनकी उम्र है 72 साल। और अगर डेट निकालें तो डेट निकल आएगी 2 मार्च 2023। 2 मार्च 2023 को इनकी पेंशन जो है ना वो बहाल होनी है। तो ग्रास कम्यूटेशन जो ग्रेजुएटी इनको मिली थी एट द टाइम ऑफ रिटायरमेंट 2011 में 5,65,970 रुपए इनको मिली थी। और ग्रास पेंशन बनी थी इनकी 10,892, और इसके 2 हिस्से किए थे, 65% और 35%। 65% जो पेंशन है ये माहाना पेंशन की शक्ल में मिलती है, और इसमें जितने इजाफे वक्तन फवक्तन लगते रहे हैं 2022 तक, चूंकि अब ये रिटायर हो रहे हैं मार्च 2000, पेंशन डबल हो रही है या रेस्टोर हो रही है, तो 2022 तक जो इजाफे एडमिसिबल होंगे वो सारे इनको अलाउ होंगे, लगेंगे। तो इन्होंने कहा था कि जी ये ले रहे हैं 41,590 रुपए पेंशन इस वक्त।
تو ہمارے پاس جو کیلکولیشن کے بعد آئی ہے 41,589، 41,589، 1 روپے کا فرق آیا ہے، تو یہ اتنا فرق نہیں ہے کوئی خاص. تو یہ نیٹ پینشن تھی ان کی 65% ایٹ دا ٹائم آف ریٹائرمنٹ، اور 2022 جولائی تک اتنے اضافے لگے ہیں، 32,297 روپے ان کو اضافے ملے ہیں پینشن انکریزز کی صورت میں. تو ٹوٹل ان کی پینشن جو ہے وہ وداؤٹ الاؤنسز، میڈیکل الاؤنس وغیرہ، وہ بنتی ہے 39,376 روپے 89 پیسے. تو ریسٹور کرنے کے لیے ہم لیں گے ایگزسٹنگ پینشن یعنی 39,376.89 اور اس کو ملٹی پلائڈ کریں گے، تقسیم کریں گے ان کمیوٹیڈ پورشن آف پینشن سے. وہ ان کمیوٹیڈ تھا 65%، کیونکہ 35% کمیوٹ ہو گیا تھا تو ان کمیوٹیڈ بچا 65%. تو اس کو تقسیم کریں گے، 39,376 کو تقسیم کریں گے، ڈیوائیڈ کریں گے 65 سے، ان کمیوٹیڈ پورشن آف پینشن سے، اور اس کو ملٹی پلائی کریں گے 100 سے. تو یہ ریسٹورڈ پینشن آ جائے گی ان کی 60,589 روپے اور 82 پیسے. اور اس میں میڈیکل الاؤنس جو تھا 2,212 روپے، یہ پھر جمع کر دیں گے. تو اب ان کو ریسٹوریشن کے بعد جو پینشن ان کو ملے گی وہ ملے گی 62,792 روپے. ٹھیک ہو گیا. تو یہ طریقہ کار ہوتا ہے پینشن ریسٹوریشن کا. اس طریقے سے آپ جو ہے وہ معلوم کر سکتے ہیں کہ آپ کی اندازہ آپ کو ایک ہو جائے گا کہ کتنی پینشن آپ کی بحالی کے بعد بنتی ہے. ڈیٹیل ورکنگ جو ہے وہ اکاؤنٹ آفس میں ہوگی، اس میں تھوڑا بہت فرق آ سکتا ہے، کوئی 5-10 روپے کا، 20 روپے کا، لیکن اتنا زیادہ نہیں آئے گا فرق. اس طریقے سے آپ معلوم کر سکتے ہیں کہ پینشن بحال کس طرح ہوتی ہے. یعنی ایگزسٹنگ پینشن، اس میں سے میڈیکل الاؤنس وغیرہ اور جو بھی الاؤنس لے رہے ہیں وہ مائنس کر دیں گے، اور اس کو ڈیوائیڈ کریں گے ان کمیوٹیڈ پورشن آف پینشن سے جتنا بھی تھا. یعنی 60-40 کی صورت میں 60 ہے، 50-50 میں 50 ہے، اور آج کل چونکہ 65% اور 35% ہے تو ان کمیوٹیڈ تھا ان کا 65%. تو اس کو ڈیوائیڈ کریں گے 65% سے اور اس کو ضرب دے دیں گے ہم 100 سے، تو یہ ریسٹورڈ پینشن آ جائے گی 60,579 روپے. پہلے تھی ان کی 39,376، تو اب ریسٹور ہونے کے بعد ہو گئی 60,579، اور اس میں میڈیکل الاؤنس جمع کرنے کے بعد ان کی پینشن بن گئی 62,792 روپے 26 پیسے، جو کہ اب اس وقت لے رہے ہیں یہ 41,589. تو تقریباً یہ 20-21 ہزار روپے کا فرق بنے جو ہے نا وہ پڑے گا. تو یہ جو صاحب خود کہہ رہے تھے کہ بھئی 41 ڈبل ہو جائے گا، یا ایک دوسرے صاحب جو کہہ رہے تھے، تو امید ہے ان تمام احباب کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ کس طرح یہ ورک آؤٹ ہوتی ہے. ایک اندازہ لگانا ہوتا ہے تو یہ اندازہ لگ سکتا ہے کہ ان کی پینشن بحال ہونے کے بعد اتنی ہو جائے گی. تو امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، جسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں.